हेलो एंड वेलकम टू द चैनल फ्रेंड्स। आज की इस वीडियो में जो है गाड़ी वो है मारुति सुजुकी स्विफ्ट 2020 मॉडल है। ब्रांड न्यू गाड़ी है। भाई ने इसमें सीएनजी इंस्टॉल कराई है, बट भाई बिल्कुल भी सेटिस्फाइड नहीं है सीएनजी इंस्टॉलेशन से। अब मैं भाई से पूछता हूँ कि गाड़ी में आखिर दिक्कत क्या आ रही है। भाई क्या प्रॉब्लम आ रही है गाड़ी में? भाई जैसे नई गाड़ी ली है, सीएनजी लगवाई है, तो भी कहीं जैसा ऊंचाई पे जा रहे हो गाड़ी तो वहीं छोड़ जाती है रेस देना वगैरह, जोर नहीं लगाती। 5 बंदे बैठे हैं, थोड़ा ऐसे चला रखा है तो कम ताकत लगा रही है गाड़ी, और बीच में झटके लेती है गियर वेयर बदलते टाइम, तो दिक्कत तो है ही, प्रॉपर तो नहीं चल रही है। तो भाई की ये परेशानी है। और किट भी एक अच्छे ही नामी गिरामी ब्रांड की लगी है, मैं नाम नहीं ले सकता उस ब्रांड का। तो अब भाई हमारे पास आए हैं, अब हम देखते हैं इसमें क्या सोल्यूशन करेंगे। आप जानते हैं मेरा क्या सोल्यूशन होता है, मोस्टली मैं एडवांसर ही इंस्टॉल कराता हूँ। एडवांसर इंस्टॉल कराने के बाद जो सीएनजी का लैग होता है वो ऑलमोस्ट ख़त्म हो जाता है। तो चलिए अब इस गाड़ी में एडवांसर इंस्टॉल कराते हैं। एडवांसर इंस्टॉल करने के बाद देखते हैं कि गाड़ी अच्छे से परफॉर्म करती है कि नहीं करती, और भाई का रिव्यू लेंगे कि एडवांसर इंस्टॉल होने के बाद गाड़ी की चाल में कुछ फ़र्क आया है कि नहीं। तो फाइनली एडवांसर इंस्टॉल हो गया है। ये है इसका एडवांसर। एक बार दोबारा बता रहा हूँ, एडवांसर का काम होता है सीएनजी पे जो लैग आता है, पेट्रोल की परफॉर्मेंस और जो सीएनजी की परफॉर्मेंस का लैग होता है, उस लैग को मिनिमाइज़ करता है एडवांसर। और ये है इसका इमरजेंसी प्लग। बाई चांस एडवांसर काम करना बंद कर दे तो इसकी वायरिंग हार्नेस में इस प्लग को प्लेस करते हैं तो गाड़ी पेट्रोल पे भी और सीएनजी पे दोनों पे स्टार्ट हो जाती है। मगर सीएनजी पे उतना अच्छा परफॉर्म नहीं करती क्योंकि एडवांसर निकल चुका होता है, एडवांसर के कनेक्शन हटे हुए होते हैं। तो चलिए अब गाड़ी चला के देखते हैं और इस गाड़ी के ओनर से पूछते हैं कि गाड़ी अब किस तरह से और कैसी परफॉर्म कर रही है। आपने देखा कि इस गाड़ी में एडवांसर लग गया है। अब भाई से पूछते हैं कि इनको कुछ फ़र्क महसूस हो रहा है एडवांसर लगवाने के बाद कि नहीं, और पहले इनकी गाड़ी में क्या इश्यूज़ थे एक बार फिर इनसे जान लेते हैं। जी भाई, पहले क्या कह रही थी गाड़ी? पहले गाड़ी जो है ना ज़्यादा दब रही थी, जैसे एसी वगैरह चला रहे थे ना, एसी में और 4-5 बंदे बैठ के, तो गाड़ी ज़्यादा दब रही थी, रेस इतनी ज़्यादा ले नहीं रही थी। वो पिकअप की प्रॉब्लम थी, पहले जर्क ले रही थी गाड़ी, और अब बिल्कुल स्मूथ चल रही है। बट ये तो आपकी ब्रांड न्यू गाड़ी है तब भी। हाँ, पता नहीं अब क्या प्रॉब्लम थी। मैंने उसको भी 1-2 बार मैंने उस बंदे को बोला जिससे मैंने सीएनजी लगवाई थी जी, बट उसने बोला कि कुछ प्रॉब्लम लग नहीं रही है गाड़ी में। उसने बोला कि मेरे को तो सही लग रही है बिल्कुल गाड़ी, बट मेरे को जो है ना गाड़ी चलाने में बिल्कुल भी मजा नहीं आ रहा था। जैसे एक फील होती है ना गाड़ी चलाने की आपकी कि गाड़ी स्मूथ चल रही है, ऐसी बिल्कुल चल नहीं रही थी। और तो फिर मैंने भाई की वीडियो देखी, जो भी भाई की वीडियो देखी यूट्यूब पे, और मैंने काफी बंदों से रिव्यू देखा यूट्यूब पे कि बंदों ने रिव्यू दिया है और अच्छी चल रही थी, मतलब काफी बंदों की गाड़ी। तो फिर मैंने भी सोचा फाइनली कि मैं भी इसमें एडवांसर लगा के देखता हूँ गाड़ी में क्या इम्प्रूवमेंट होती है। तो अब फाइनली मेरे को लग रहा है कि गाड़ी बिल्कुल सही चल रही है, अच्छी चल रही है, मेरे को ऐसा फील हो रहा है अभी। जैसी चलनी चाहिए वैसी चल रही है। हाँ, अभी ऐसी चल रही है ना, इसमें अब गाड़ी में कोई जर्क है ना कुछ है, बिल्कुल स्मूथ चल रही है अब गाड़ी। तो ये देखिए अब गाड़ी का एसी भी ऑन है और गाड़ी दिखाता हूँ मैं, बटन सीएनजी पे ही है। तो मैं हर वीडियो में अपनी यही कहता हूँ कि भाई सीएनजी पे गाड़ी बहुत बढ़िया चलती है। सीएनजी लगाओ, पैसा बचाओ, एनवायरनमेंट को बचाओ, बढ़िया जगह से इंस्टॉलेशन कराओ, कोई दिक्कत नहीं आती और गाड़ी बहुत बढ़िया चलती है। तो इसी के साथ मैं इस वीडियो को ख़त्म करता हूँ। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई तो इसे लाइक शेयर करिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन दबाना ना भूलें। और अगर आप मुझसे कुछ सवाल करना चाहते हैं तो इंस्टाग्राम के थ्रू मुझसे कनेक्ट कर सकते हैं।